1990 के बाद जो फिर दोबारा जो एक्सकेवेशन हुआ है, मोर देन 50 पिलर्स की जो बेसिस मिल गया नीचे, फिर बहुत सारे आइडल्स मिले। वो जो इंस्क्रिप्शन जो मिला था उसमें बहुत क्लियरली ये लिखा है, दिस टेम्पल इज डेडिकेटेड टू दैट लॉर्ड विष्णु हु हैज किल्ड 10-headed person। और 10-headed person कौन है? रावण। एंड हु हैड किल्ड बाली, हु इज दैट? राम, श्री राम। तो इस तरीके से बहुत सारे एविडेंसेस मिल गया। इट वॉज ऑन द बेसिस ऑफ दैट द ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट हैड कम टू द डिसीजन दैट देयर वाज ए ह्यूज टेम्पल बिफोर द मॉस्क, एंड द सुप्रीम कोर्ट हैज गिवन ए वेरी गुड दिस वन ऑल्सो जजमेंट ऑल्सो। इतना अच्छा जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट की तरफ से उम्मीद नहीं कर रहा था।